नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। मेरा नाम है अभिनव और आप देख रहे हैं टेक्नो ट्रू विजन। लेके आया हूँ आपके लिए एक कमाल का ऐप जो आपके फ़ोन में आ रही किसी भी ऑडियो प्रॉब्लम को इजीली सॉल्व कर सकता है। जैसे कॉल कर रहे हैं लेकिन ईयरपीस में वॉइस नहीं आ रही है, मतलब साउंड नहीं आ रहा है। हेडफोन लगाए हैं लेकिन हेडफोन काम नहीं कर रही है, या हेडफोन नहीं लगाए हैं लेकिन फिर भी फ़ोन हेडफोन्स को डिटेक्ट कर रहा है। लाउड स्पीकर का काम न करना और बाकी कई सारी प्रॉब्लम जो ऑडियो से रिलेटेड फ़ोन में आती है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए लेट्स बिगिन विद ऐप। जो ऐप हम यूज़ करने जा रहे हैं वो है साउंड अबाउट। गूगल प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डाउनलोडिंग लिंक मिल जाएगा। फ़ोन जो हम यूज़ करने जा रहे हैं वो है सोनी एक्सपीरिया एसपी। फ़ोन में क्या प्रॉब्लम आ रही है कि फ़ोन हेडफोन्स को ऑटो डिटेक्ट कर रहा है, मतलब जैक में कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से हेडफोन्स को ऑटो डिटेक्ट कर रहा है। उसकी वजह से प्रॉब्लम क्या आती है, जैसे ईयरपीस काम नहीं कर रहा है और फ़ोन की स्पीकर में कोई साउंड नहीं आ रही है। जैसे मैं आपको यहाँ पे एक सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ, फुल वॉल्यूम पे भी आपको यहाँ कोई साउंड नहीं मिलता है। तो आपको करना क्या है, आपको साउंड अबाउट एप्लीकेशन को ऑन करना है। यहाँ पे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है, जैसे ट्रायल पीरियड है, लेकिन आपको लाइसेंस परचेज करने की कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि एसेंशियल फीचर आपको रेगुलर मिलते रहते हैं। तो ओके कीजिएगा। उसके बाद आप जाते हैं मीडिया ऑडियो में और यहाँ पे आप स्पीकर सेलेक्ट कर देते हैं और आप देखते हैं कि यहाँ पे साउंड आ गया है। काफ़ी सारे ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाते हैं, जैसे वायर्ड हेडफोन, वायर्ड हेडसेट, ईयरपीस। ईयरपीस में भी आप साउंड को रीरूट कर सकते हैं, मतलब ये एक ऐसा ऐप है आप साउंड को रीरूट कर सकते हैं अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से। फ़ोन कॉल ऑडियो को आप यहाँ ईयरपीस पे सेट कर सकते हैं, जिसके बाद आपका ईयरपीस अच्छे से वर्क करना शुरू कर देगा। काफ़ी सारे ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाते हैं, आप सेलेक्ट कर सकते हैं अपने कन्वीनियंस के हिसाब से। दोस्तों, अगर आपने भी किया है इस ऐप को यूज़ और पाया है यूजफुल, या कोई क्वेरी या सजेशन ये करना चाहते हैं डिस्कशन, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं रोज़ लेके आता हूँ आपके लिए यहाँ पे ऐसी नई वीडियोज़। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।